यथा यति बागी ये टोल्स boy गोड والله उस छाना Date für eine Kirche. Ben de merken kasayı ne var? Maar hier ba. Poeh. Şongnacha tas duga. Şongnacha tas duga. तो अभी बात करते हैं टेंट हम यहाँ पे लगाएंगे दोस्त लोगों ने तला क्या क्या रटमस तबर शेम रटमस ठीक है ना और वहाँ पे वो सारे देख सो आई थिंक वो हट वो शायद रेंट पे देते हैं ना सो अब आप टाइम लैप्स देखो हमारा यहाँ से मतलब देखा ही होगा कि ये व्लॉग सेकंड हमारा स्टार्ट हो रहा है पूरा नाइट का नाइट में बहुत मस्ती होने वाली है बहुत ज़्यादा बहुत अभी चल रहे नाइट की तैयारी तस तो शाबाश शाबाश बेटा लगे रहो है नो भी बहुत कम आ रहा होगा बट यहाँ पे हमें आग जलानी है क्योंकि हवा का बहाव जो है वो हमारे साइड है मतलब टेंट के अपोजिट हमें डालना है बिल्कुल अपोजिट जरूरी बहाव और हम दिखाते हैं हमने कैसे गाड़ी में ये लाया चल मोहसिन देखो कैसे हमने ये लाया वाह माशाल्लाह डोरमेट में हमने लकड़ी लाई शाबाश सनु गोबर हां आप पे ट्रजन के साइडस ट्रज साइडस नीर था डोरमेट दुनिस वापस लगस नीर कर काम फोन बड़ हो रे ओके तो यहाँ पे हमने इतने टाइम बाद आग जलाई है जरा फेस पे लाइट का अरे भाई साहब Ik wil al die ik wil te doen. कुस पेन ऐसे दो देश पेट्रोल Met de wissel. पतीला ला भाई पर अन हो गाड़ी में तू गड रुक इना लेकिन पाई ये का पर मकले Jol gaya re. हो चाटा ये तबर से मोटी है कि ना था Kala şeyimizi. Kala gol ka jaban var. Lagas बैठो. दो जब बुरता ना गोया चाय दो दी त्राव क्या चाय त्राव मुस्त्र में डाल इस बना तो जो दो रला त्राव डिस्पोजल खुद कर दो इधर आप क्या क्या चीज चाय जी खान बस अभी हमारी चाय जो है वो रेडी हो गई ऑलमोस्ट बलाए तसदो बलाए हमारी चाय जो है वो रेडी हो गई है हमारी चाय बोलो चाय शाबाश बिस्मिल्लाह मैं वने आता मन चाय आज मगर जबरदस्त चमक दाल तो कर था चाय पियो चाय पहाड़ों वाली चाय दूधा चाय Extra padu. Mae. Essa bola é legal.
या डबल टाइम माना ये में सिंगल टाइम चमचे ये हमारी मैगी तैयार हो गई और पतले की हालत देख लो क्या हो गया वाइट था पूरा काला काला हो गया ये बात पूरा का तुम क्या कर तो हम आए थे क्या हम आए थे एक्चुअली सच बताएंगे मछलियाँ पकड़ने आए थे छुप छुप के बट वहाँ पे हमें लगा बंदा वहीं पे सोया है हम आए थे इस टाइम पे मछलियाँ पकड़ने मैं और तसदुक बट वो बंदा वहीं पे इसलिए हम वापसी जा रहे हैं अब वापस अपने क्योंकि वहाँ पे मोहसिन अकेला है तो इसके बाद देखते हैं वहाँ पे क्या होगा बट हम लोगों ने यहाँ तक आते आते बहुत इंजॉय किया है ना बहुत इंजॉय किया काफ़ी इंजॉय किया मैं दिखाता बट कॉपी राइट आ जाता तो फाइनली गाइस हम पहुंच गए हम पहुंच गए टेंटा में तो अभी है खाने की बारी और टाइम हो गया इस टाइम ऑलमोस्ट 12:32 हो गए यता यति बाकी एक टोल्स भयो والله عظيم تصنع तेज फिर कहाँ से शोंगनचा तसदुगा शोंगनचा तसदुगा तसदुग शोंगनचा शोंगनचा तुम्बे रिकॉर्ड तो गाइस खाना हो गया हमारा पीना हो गया हमारा सोना हो गया हमारा ये सोना नहीं हो गया अब सो जाएंगे सुना सर्दी बहुत है बाहर शायद पानी का शोर भी सुन रहे होगे The next day. अस्सलाम वालेकुम नींद बहुत कम की ये लोग अभी सोई या मैं डिस्टर्ब नहीं करना इन दोनों को मैं उठता हूँ सुबह के बजे अभी 7 और शोल्डर में काफ़ी पेन है क्योंकि मैं एक ही साइड से कल से सोया हूँ लेफ्ट साइड से टोटल चलो हम निकलते हैं देखते हैं बाहर का 7 बजे तो यह है कुछ ऐसा भी हो माशाल्लाह गाड़ी यही है हाँ यही है गाड़ी और धूप काफ़ी निकली है क्योंकि लेट हो गया है 7 बज गए 7:20 हो गए ओए होए अंकल जी सुबह सुबह वॉक कर रहा है अगर दिख रहा होगा हमारी हालत ही ख़राब हो गई है इस एक बंदे की वजह से बहुत गंदा सोया ये बहुत गंदा सो इसी के साथ आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं और अपने इस पार्ट 2 को क्लोज करते हैं बाकी आप मिलते हैं जल्दी 3rd व्लॉग में तब तक आप बने रहे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को प्रेस करके रखें बाय बाय अल्लाह हाफ़िज़ टेक केयर लव यू ऑल